हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल बीके भाकुनी ब्लॉग में। तो गाइस आज है गुन्नू के स्कूल में हेल्दी एंड टेस्टी टिफ़िन कंपटीशन और साथ में ही मदर्स डे सेलिब्रेट करेंगे। तो गाइस मैं आज जल्दी उठ गई थी। मैं 5 बजे उठ गई थी। तो अभी बज चुका है 6:15 और गुन्नू को भी मैंने उठा दिया है क्योंकि 8 बजे से पहले गुन्नू ने स्कूल में पहुंचना है। 8 बजे के बाद नो एंट्री हो जाएगी गुन्नू की। मतलब 8 बजे के बाद कोई भी बच्चा जाएगा उसके लिए गेट ओपन नहीं होगा। ओनली वो प्ले ग्रुप और नर्सरी वालों के बच्चों के अलावा। बाकी मैंने गुन्नू की टिफ़िन की भी तैयारी कर ली है गाइस। सुबह सुबह बना रही हूँ, देख सकते हैं आप। ऐसी फटाफट मैंने ऐसे हाथ मुंह धोया और बिंदी भी नहीं है। तो बच्चों के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है गाइस। मुझे तो ऐसा रहता है कि कोई चीज़ मुझे करनी होती है या मतलब कुछ भी होता है तो मुझे ना रात भर उस चीज़ के लिए टेंशन मतलब हो जाती है। नींद नहीं आती है। मेरे दिमाग में पूरी रात भर वही चीज़ें चलती रहती हैं, चाहे वो घर से हो, घर चाहे वो घर का काम हो या फिर गुन्नू की स्कूल का कोई वर्क हो या गुन्नू का कोई वर्क हो। तो मुझे टेंशन हो जाती है। टेंशन नहीं मतलब मुझे को ऐसा हो जाता है कि टाइम से वो चीज़ होनी चाहिए, मैंने करनी है। तो ये मैंने गुन्नू की लंच की भी तैयारी कर दी है। पूरा मैंने पैक कर दिया गुन्नू का। दिखाती हूँ आपको कि मैंने क्या किया है। नॉर्मली क्या है, ज़्यादा ऐसे हैवी नहीं कर रखा है। नॉर्मली क्या है क्योंकि ज़्यादा हैवी बच्चे स्पाइसी खा भी नहीं पाते हैं। तो मैंने इस टाइप का क्या है कि नॉर्मली गुन्नू खा भी ले और थोड़ा दिखने में भी ठीक लगे। ठीक क्या, वो तो सभी खाते हैं। चलो देखते हैं मैंने गुन्नू के लिए आज हेल्दी एंड टेस्टी टिफिन कंपटीशन में क्या बनाया है। क्योंकि ज़्यादा ऐसा कुछ हेल्दी मतलब हेल्दी चीज़ें हैं पर मैंने ज़्यादा ऐसा कुछ मसाले वसाले मैंने ज़्यादा मतलब ये चीज़ कोशिश करी कि मैं विदाउट मसाले मतलब विदाउट करूँ। मैं मसाले कम से कम यूज़ करूँ उसमें, ताकि बच्चा अच्छे से खा भी ले और हेल्दी भी हो। चलो देखते हैं, आपको भी दिखाती हूँ। बने रहिए आप मेरे साथ मेरे ब्लॉग में। गाइस फाइनली मैंने गुन्नू का कर दिया है रेडी। अब गुन्नू को मैं छोड़ने जा रही हूँ। इस तरीके से मैंने उसका टिफ़िन किया है रेडी। देख सकते हैं आप किस तरीके से मैंने गुन्नू का टिफ़िन रेडी किया है। ये इस तरीके से, अगर आपको पसंद आएगा तो बताना। इस तरीके से मैंने गुन्नू का टिफ़िन किया है रेडी। देख सकते हैं आप इस तरीके से। चलो गाइस मिलते हैं आपको गुन्नू को स्कूल छोड़ने के बाद। गुन्नू भी मैंने टॉयलेट में भेज दिया टीथिंग वगैरह करने के लिए। गुन्नू टीथिंग वगैरह कर रही है। उसके बाद गुन्नू रेडी होगी। हाय गाइस कर दो, गाइस को गुड मॉर्निंग से लाउडली। गाइस को गुड मॉर्निंग करो। बाबू भी सोया है गाइस अभी। इस तरीके से देखो बाबू मेरा कैसा सो रखा है। पूरा बेड ना, ये पूरा बेड इसी को चाहिए होता है। कभी इस कोने में, कभी उस कोने में, कभी यहाँ कभी वहाँ सोए रहता है। अभी देखो ऐसे सुलाया था और ऐसे सो गया ये। और मिस्टर जी भी सो रखे हैं। देख सकते हैं मिस्टर जी कैसे सो रखे हैं गाइस। ये मिस्टर जी का हाथ। तो गाइस तब देखती हूँ कब मिलती हूँ आपसे। बने रहे आप लोग हमारे साथ हमारे ब्लॉग में। तो गाइस बज चुका है मतलब 12 बजने वाले हैं। 10 मिनट हैं 12 बजने के लिए। और मैं जा रही हूँ अब गुन्नू को लेने। आज सैटरडे है तो सैटरडे को गुन्नू की छुट्टी 12 बजे होती है। और मिस्टर जी भी कहीं गए थे, है ना। मिस्टर जी कहीं गए थे मतलब आ चुके हैं कहीं से। लेट गए मिस्टर जी, थक गए थे, जल्दीबाजी में गए और जल्दीबाजी में आए क्योंकि मिस्टर जी को कहीं जाना था। साइड देखने गए थे तो आ चुके हैं और बाबू सो चुका है। तो गाइस मैं चलती हूँ गुन्नू को लेने, तब मिलती हूँ आपसे। तब तक के लिए बाय बाय। गाइस मिस्टर जी ने खाना खा लिया और उसके बाद आ गया था मिस्टर जी का कॉल। फिर से मिस्टर जी हो गए रेडी। मिस्टर जी फिर निकल रहे हैं किसी काम से। यार मिस्टर जी का छुट्टी का कोई वो नहीं रहता है, इतना गुस्सा आता है ना क्या बताऊँ। फिर से मिस्टर जी जाने लगे हैं ड्यूटी। देख सकते हैं आप रेडी हो रहे हैं। कॉल भी चल रही है उनकी। निकलो फटाफट पतली गली से। देख सकते हैं आप मिस्टर जी को। सोनू को खांसी हो रही है ना। हाय गाइस करो, ए हाय गाइस करो। मिस्टर जी निकल गए, बाय बाय। तो दोस्तों बज चुका है 3:30 और गुन्नू को छोड़ के आ गई मैं ट्यूशन।
और ट्यूशन से अभी वो 5:30 बजे तक आती है, उसके बाद डांस क्लास चली जाती है, फिर वही 6:30 6:45 7 बजे वहाँ से आएगी डांस क्लास से। तो गाइस आज मैंने जैसे कि आपको बताया था कि आज दोनों के स्कूल में टिफ़िन हेल्दी एंड टेस्टी टिफ़िन कंपटीशन था। तो मतलब सारे पेरेंट्स ने अपने बच्चों को इतने अच्छे अच्छे टेस्टी इतना अच्छा डेकोरेशन करके, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा, बहुत मेहनत, हर पेरेंट्स अपने बच्चों पे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। तो मतलब अभी उसका रिजल्ट तो नहीं आया है, स्कूल से मैसेज आया था कि उसका रिजल्ट मतलब मतलब किसको करना है, क्या करना है, क्योंकि सारे पेरेंट्स ने इतनी मेहनत कर रखी है। तो वो कंफ्यूज हो रखे हैं अभी किसको क्या करना है क्या नहीं करना। तो उसका रिजल्ट आएगा मंडे को, देखते हैं क्या होता है। तो क्योंकि सबके लिए अपने बच्चे सभी के लिए वो होते हैं, तो हर मतलब हर पेरेंट्स ने, हर मदर ने, और साथ में आज ही उन्होंने मदर्स डे भी सेलिब्रेट कर रखा था स्कूल में, क्योंकि हेल्दी टिफ़िन भी वो भी तो हो जाता है कि मतलब हर स्टूडेंट्स को, हर बच्चे को उसकी माँ ही टिफ़िन बना के देती है, इसलिए उन्होंने आज मदर्स डे भी सेलिब्रेट किया। तो प्राइस मैटर नहीं रखता है, मैटर रखता है कि तुम्हारा बच्चा क्या सीख रखा है, कितना तुम्हारे बच्चे को आता है, क्या तुम्हारा बच्चा क्या था और क्या है, कितना तुम्हारे बच्चे को आता था, कितना बच्चा सीख रखा है। जहाँ तक गाइस मैं अपनी बात करूँ, मैं मतलब बच्चों को लेके बहुत सीरियस रहती हूँ, बहुत ज़्यादा सीरियस रहती हूँ। मैं कोई भी बात ऐसे मतलब वो नहीं लेती हूँ, हल्के में नहीं लेती हूँ। अगर मेरे मतलब चाहे वो एक गेम्स ही क्यों ना हो, चाहे वो एक मतलब गेम ही क्यों ना हो, खेल ही क्यों ना हो, मैं उसको लेके भी अगर मतलब मैं सोचती रहती हूँ मैं क्या ऐसा अलग से करूँ अपने बच्चे के लिए, क्या अपने बच्चे को ऐसा करके दूँ कि मेरा बच्चा उस चीज़ को सीखे भी और अच्छा भी लगे, नाम भी आए। मतलब मेरे दिमाग में यही चलता है। तो मैं बिल्कुल भी मतलब बच्चों के लिए तो मैं बिल्कुल भी गाइस वो नहीं करती, मतलब कि हमने क्या करना है, मतलब यही कि क्या करना है क्या नहीं करना, मेरे माइंड में हमेशा यही रहता है। हाँ जी बेटा, गाइस को प्रणाम करो बच्ची, तो फिर गाइस चॉकलेट लाएगी, बड़ी वाली चाहिए ना। डॉन गाइस देख रही हो, वहाँ से देख लो गाइस, चॉकलेट बिल्कुल भी मत लाना इसके लिए। देख रही है, देखो ये हैंड देखो इसका। हो अब गाइस देख, अब तेरे को मारने आती है गाइस। अब गाइस पिटाई करो इसकी, करो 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 करो। नू आ गई है ट्यूशन से बाहर, अब बैठ गई झूले में, थोड़ी देर खेलेगी झूला, मतलब 1-2 जो भी है वो, मतलब 1-2 मिनट खेलेगी। उसके बाद कहाँ जाना है आपको? गाइस सुनी नहीं रही है आपकी बात, थोड़ा जोर से बोलो। हेलो गाइस, आज मैं ट्यूशन में हूँ। जब मैं ट्यूशन से बाहर आई मेरे को ये स्टार मिला है। दिखाओ स्टार कहाँ है, कहाँ मिला दिखाओ। मेरे को ये स्टार मिला था। दिखा तो दो फिर, मेरे को तो दिखाओ, गाइस को दिखाऊंगी ढंग से दिखाओ। ये मेरे को स्टार मिला था। क्यों मिला? आपने शैतानी करी ना इसलिए स्टार मिला आपको, है ना? फिर क्या क्यों मिला? मेरे को ये स्टार मिला था जब मैं बाहर आई, थोड़ा देर झूला झूलने लग गई थी। स्टार क्यों मिला गाइस को बताओ तो सही, किसने दिया आपको स्टार? ट्यूशन वाली मैम ने। दिखाओ फिर, गाइस को दिखाओ। ये देखो गाइस, गुन्नू को स्टार मिला है। कहाँ है स्टार? ये वाह, हैंड में स्टार दिया है। कौन सी मैम ने दिया था? अरे यार, ट्यूशन मैम ने। कौन से सब्जेक्ट में मिला आपको ये? कोई से भी। किस में मिला? हिंदी में मिला, मैथ में मिला, इंग्लिश में मिला? तीनों में। तीनों का है। अरे वाह। तो गाइज ऐसे ही गुन्नू को बोलो कि स्टार लाते रहे ये हमेशा। चलाओ लेट हो रहा, डांस क्लास छोड़ते हैं, तब मिलते हैं गाइज को, बाय बाय। तो गाइज बज चुका है, गुन्नू को मैं ट्यूशन से ला के वहाँ छोड़ के आ गई थी, अभी बज चुका है 6। अब मैं जाऊँगी गुन्नू को लेने, जाऊँगी ना दीदी को लेने। और सोनू भी उठ चुका है सो के, अब सोनू दादी के पास रहेगा और मैं जाऊंगी गुन्नू को लेने। और मेरी फ्रेंड आ रही है, उससे पहले
10-15 मिनट पहले निकलेंगे हम, क्योंकि हम जाएंगे भैया की शॉप में मोमोज़ खाने। वही वाले भैया की शॉप में बहुत टेस्टी बनाते हैं। पहले मोमोज़ खाएंगे, फिर वहीं से गुन्नू को डांस क्लास से लेके, और मेरी फ्रेंड का बेटा भी जाता है ट्यूशन, और वो डांस क्लास लेके मैं गुन्नू को लेके आऊँगी। पहले मोमोज़ खाएंगे, फिर उसके बाद डांस क्लास से मैं गुन्नू को लेके आऊँगी, वो अपने बेटे अनिरुद्ध को लेके आएंगे। तो मिलते हैं आपको रास्ते में। तो गाइस फाइनली हम निकल चुके हैं। मैंने बोला था ना अपनी फ्रेंड के साथ जा रही हूँ, गाइस को पहले बता चुकी हूँ मैं। हाँ। तो देख सकते हैं हम रास्ते में जा रहे हैं, मोमोज खाने की लत पड़ गए हैं। मिस्टर जी को बताऊंगी नहीं मोमोज खाने जा रही हूँ। मिस्टर जी जब देखेंगे ना, इनके मिस्टर जी भी और मेरे मिस्टर जी भी जब हमें व्लॉग में देखेंगे ना, उनको तभी पता चलेगा, वैसे हम नहीं बताएंगे, है ना। तो देख सकते हैं आप। जाओ मेरे को जरा मेरा पूरा वो दिखाओ, तो लोग देखेंगे तो। जाओ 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 जाओ, बैक कैमरे से दिखाओ। दिख रहा? हाँ, आ रही हूँ मैं। चलो चलते चलते रहो, चलते। मैं गिरूंगी तो साफ सुथरी आ रही होगी। हाँ हाँ, साफ सुथरी बिल्कुल, तुम्हारा बैकग्राउंड टुटियालों के जैसे। बाय बाय, आपका दिखाते हैं। ये देखो मेरी फ्रेंड हीरोइन। आइए आइए, पधारिए मोमोज खाने। हाँ चलो फिर जल्दी मोमोज खाने निकल जाएगा। तो गाइस बज चुका है 10 और मिस्टर जी लोग नहीं आए हैं अभी ड्यूटी से, क्योंकि मिस्टर जी का कॉल आया था गाइस मेरे को। तो मिस्टर जी ने बोला आप लोग खा के सो जाओ, हम लेट आएंगे, क्योंकि गाइस आजकल काम का चला है प्रेशर। तो मिस्टर जी लोग सुबह भी आ सकते हैं। मिस्टर जी लोगों ने ऐसे ही बोला था कॉल करके कि हम सुबह भी आ सकते हैं, आप लोग मतलब सो जाना। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। बने रहे हमारे साथ हमारे नेक्स्ट ब्लॉग के लिए। ठीक है, बाय बाय, गुड नाइट।